आप देख रहे हैं टेक्निकल सर्विस। इस वीडियो में आप सीखिएगा साइड बाय साइड फ्रिज में आइस मेकर में आवाज़ हो रहा है उसको चेंज करना सीखिएगा। देखिए डक खोलेंगे, डक खोलने के बाद फ्रीज ऑन करेंगे। देखिए ये आवाज़ हो रहा है टक टक टक। इसके बाद स्क्रू खोलिए, उसके बाद इसको चेंज करना है। वो क्लिप रहता है, क्लिप अच्छा से पुश करके निकालना है। इसको रख दीजिए। अब ये नया लगाऊंगा मैं। फिर से क्लिप अच्छा से लगाना है ताकि घाट में बैठ जाए। ये देखिए वो लॉक सिस्टम रहता है, और लॉक में बैठेगा, बैठ गया लॉक में। स्क्रू फिट टाइट कीजिए। स्क्रू टाइट हो गया ये। अब फ्रीज ऑन करूँगा। देखिए फ्रीज अब ठीक चल रहा है, आवाज़ भी नहीं कर रहा है, वो मूव कर रहा है इसमें का। अब सब अब डक लगा दीजिए। ये सब ठीक हो गया। आपको इस वीडियो में अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन टिपिए। थैंक फॉर वाचिंग यू।